हेलो दोस्तों, तो बहुत सारे लोगों का मुझे मैसेज आया था कि जब भी वो कोई आईफोन में स्टोरी ओपन करते हैं और वो स्टोरी पे कोई म्यूजिक होगी तो उसका उनको आवाज़ नहीं आ रहा। तो एक्चुअल में एक बग है, 16.4 अपडेट करने के बाद ये इशू आ रहा है बहुत सारे यूजर्स को। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आपके स्क्रीन पे कोई भी अगर आपको यहाँ पे म्यूजिक वाली रील दिखे या फिर कोई भी म्यूजिक दिखे तो आपको यहाँ पे राइट हैंड साइड कॉर्नर में एक म्यूजिक का आइकन दिख रहा है, इसको कर लेना अनम्यूट। या फिर आपको रील्स ऑप्शन दिख रहा है, रील्स ऑप्शन में जाके ये जो रील है इसको प्ले करना है। अगर ये म्यूट पे होगा तो इसको कर दो अनम्यूट। अनम्यूट करने के बाद कोई भी स्टोरी है उसको ओपन कर लो। उसके बाद तो आपको जो प्रॉब्लम आ रहा था पहले म्यूजिक सुनाई नहीं दे रहा था, वो आपका प्रॉब्लम वो टेम्परली सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए सब्सक्राइब टू टेकिफाई टेक।